दोस्तों, क्या एलियंस ने हमें कोई मैसेज भेजा था? 1977 में कुछ ऐसा ही तो हुआ था। 15 अगस्त 1977 को ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी के बिग ईयर रेडियो टेलीस्कोप ने एक ऐसा मिस्टीरियस रेडियो सिग्नल पकड़ा जिसने दुनिया को हिलाकर रख दिया। जब एस्ट्रोनॉमर जेरी आर रहमान ने इस सिग्नल की ताकत और साफ सुथरापन देखा तो उन्होंने बगल में वाह लिख दिया और तब से ये वाह सिग्नल के नाम से फेमस हो गया। यह सिग्नल सैजिटेरियस तारामंडल से आया था और सिर्फ 72 सेकंड तक चला, लेकिन फिर कभी वापस नहीं आया। इसकी फ्रीक्वेंसी 1420 मेगाहर्ट्ज थी, जो हाइड्रोजन की नेचुरल एमिशन फ्रीक्वेंसी है, जिसे थ्योरी के मुताबिक दूसरी दुनिया के लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वाह, सिग्नल इतना यूनिक और पावरफुल था कि साइंटिस्ट्स अभी तक पक्के नहीं हैं कि यह नेचुरल था या किसी बुद्धिमान जिंदगी की तरफ से आया।